हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एसके मैथ्स यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्पेशल आरआरपी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट के फुल इंस्ट्रक्शन को लेकर है। तो रेलवे एनटीपीसी भर्ती परीक्षा 2022 का जो टाइपिंग टेस्ट 12 अगस्त 2022 को होना है, उसके रिगार्डिंग ये फुल इंस्ट्रक्शन को लेकर ये वीडियो है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बताएंगे कि कौन सी एरर जो कि हाफ मिस्टेक मानी जाएगी, यानी कि आधी गलती मानी जाएगी, और कौन सी एरर फुल मिस्टेक मानी जाएगी। तो इसके बारे में पूरे हम समझाएंगे और हाईलाइट और बैक स्पेस के बारे में भी फुल डिटेल प्रोवाइड करेंगे। तो फ्रेंड्स, ज़रूर वीडियो पूरा देखें, और अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें जो कि अभी टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं फुल इंस्ट्रक्शन पढ़ना। फॉलोइंग एरर्स विल बी मार्क्ड एज कंप्लीट एरर्स, यानी फुल मिस्टेक कौन कौन सी एरर मानी जाएगी, निम्नलिखित एरर फुल एरर मानी जाएगी। फॉर ईच रिप्लेसमेंट ऑफ द वर्ड फिगर बाय एन इनकरेक्ट वर्ड, यानी कि किसी वर्ड को गलत तरीके से लिखना एक फुल मिस्टेक मानी जाएगी। इसके अलावा फॉर ईच एडिशन ऑफ एनी वर्ड फिगर फाउंड इन द पैरा येट only groups of words that are added in lieu of an actual word will be marked as a complete mistake, यानी कि किसी अन्य शब्द के जो उस पैरा में नहीं है उसमें एडिशन करना भी एक फुल कंप्लीट मिस्टेक माना जाएगा। और ये जो वर्ड्स होगा, यानी पूरा ग्रुप जो वर्ड्स होगा वो एक एरर माना जाएगा। फॉर ईच मिस spelling of a letters which occurs on repetition or addition or on change of space or on omission or instead of being typed like word spelling as typed spelling spellings etc, यानी कि कोई भी गलती जो वर्ड लिख रहे हो आप, उसमें अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक कर रहे हो तो वो लेटर है, वो वर्ड है, वो पूरा एक कंप्लीट मिस्टेक माना जाएगा। यानी कि किसी स्पेलिंग वर्ड है उसको आप अन्य तरीके से लिख रहे हैं, उसमें या तो एल 2 बार लगा रहे हैं या एल 1 बार लगा रहे हैं, या आई का किसी का रिपीटेशन कर रहे हैं या चेंज कर रहे हैं उसको स्पेस को, तो वो एक कंप्लीट एरर माना जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है ओमिटिंग द वोकैबुलरी will only count as an error for such deletion, यानी कि वोकैबुलरी में जो एरर होगी, कोई भी डिलीशन होगा तो एक एरर मानी जाएगी। However, the total number of strokes skipped will be deducted from the total number of strokes in paragraph types by the candidate, यानी आपने किसी शब्द को छोड़ दिया है, वो आपने टाइप नहीं किया है, तो उसको एक एरर माना जाएगा। लेकिन एरर में आपके लिए ये सहूलियत रहेगी कि आपने जितने शब्द टाइप किए हैं उनमें से वो एरर निकाली जाएगी, न कि पूरे शब्दों में से। इसके बाद में इन केस ऑफ मिस स्पेलिंग ऑफ वर्ड्स लाइन्स ओनली वन एरर विल बी कंसिडर्ड, यानी कि कोई वर्ड या लाइन्स को आपने नहीं लिखा, मिस स्पेलिंग लिख दिया है, तो वो एक एरर माना जाएगा। However, the total repeated words will not be evaluated along with the typed words, and the mistake made in the repeated word will also be ignored, यानी कि उस लाइन में अगर आपने कोई मिस्टेक भी मेड की है, बनाई है, मिस्टेक की है, या फिर रिपीटेड वर्ड इवेल्यूएट अलॉन्ग विथ टाइप वर्ड के साथ में हो गया है, तो भी वो एक एरर माना जाएगा। अब देखते हैं फ्रेंड्स, हाफ मिस्टेक कौन कौन सी मानी जाएगी। फॉलोइंग एरर्स विल बी मार्क्ड एज हाफ मिस्टेक्स। फर्स्ट है एरर ऑफ स्पेसिंग, यानी वेयर नो गैप इज गिवन बिटवीन टू वर्ड्स, यानी एग्जांपल आई होप के बीच में, और बिटवीन वर्ड्स और लेटर्स ऑफ ए वर्ड, एग्जांपल आई होप, और इसके बाद में आप अगर ऐसे लिखते हो कि आई HAVE HOXAV यूजिंग एक्स बिटवीन कैरेक्टर्स, यानी कि अगर आप स्पेस दे रहे हो बिटवीन वर्ड्स के बीच में, तो वो एक हाफ एरर मानी जाएगी। नेक्स्ट है पंक्चुएशन एरर,
वेयर एनी पंक्चुएशन मार्क हैज़ बीन ओमिटेड और हैज़ बीन एडेड और सब्सटीट्यूट बाई अनोदर, यानी भी कोई भी आप जो पंक्चुएशन मार्क होता है वो किसी अन्य मार्क से आप सब्सटीट्यूट कर देते हो तो वो एक हाफ एरर मानी जाएगी। नेक्स्ट है पैराग्राफ एरर क्या होती है। तो पैराग्राफ एरर वेयर देयर इज़ नो कंसिस्टेंसी बिटवीन द गैप्स लेफ्ट बिफोर द बिगनिंग ऑफ द पैराग्राफ और द गैप्स गिवन बिटवीन टू पैराग्राफ्स, हाफ द एरर शैल बी मार्क्ड फॉर ईच इनकरेक्ट पैराग्राफ, यानी कि जहाँ पर कोई भी दो पैराग्राफ के बीच में आपने गैप नहीं छोड़ा है, तो स्टार्टिंग पैराग्राफ के स्टार्टिंग में गैप नहीं छोड़ा है, तो वो एक इनकरेक्ट पैराग्राफ के लिए आधी एरर मानी जाएगी। यानी कि दो पैराग्राफ के बीच में जो गैप जैसा वो देते हैं पेज उसमें छोड़ा है वैसे ही आपको छोड़ना है, गैप रखना है। इसके बाद में इनकरेक्ट यूज़ ऑफ कैपिटल लेटर्स, यानी कि बड़े अक्षरों का आपने गलत यूज़ करना, वो भी हाफ एरर माना जाएगा। यानी कि अगर कोई वर्ड है छोटे लेटर से स्मॉल लेटर से शुरू हो रहा है तो आपको स्मॉल लेटर से शुरू करना है, कैपिटल से शुरू हो रहा है तो कैपिटल से शुरू करना है। यूज़ ऑफ कैपिटल लेटर्स इंस्टीड ऑफ लोअर केस लेटर्स और यूज़ ऑफ लेटर्स इन रिवर्स ऑर्डर, यानी या तो बड़े को छोटे लिखना या छोटे को बड़ा लिखना, तो वो एक हाफ एरर माना जाएगा। और ये हिंदी टाइप राइटिंग के लिए एप्लीकेबल नहीं है, हिंदी टाइप राइटिंग में ये एरर नहीं मानी जाएगी। नेक्स्ट है क्रोडिंग, पिलिंग, ओवर टाइपिंग और एरर वेयर लेटर्स ओवरलैप ईच अदर और ए लेटर इज टाइप ओवर अनदर लेटर, यानी कि कोई भी ओवर टाइपिंग होती है तो वो भी एक हाफ एरर मानी जाएगी। इसमें एरर इन परम्यूटेशन वेयर द ऑर्डर ऑफ वर्ड्स इज चेंज्ड लाइक द वर्ड हॉप इज रिटन एज हॉप, यानी कि कोई भी जैसे वर्ड है हॉप वर्ड है, इसको आप इसके साथ में लगा दिया, फुल स्टॉप लगा दिया, तो वो एक परम्यूटेशन एरर मानी जाएगी, यानी हाफ एरर मानी जाएगी। और लेटर एरर वेयर वर्ड्स आर इम्प्रॉपरली grouped at the end of each line. Example, it is necessary to take precaution wrong. तो इसमें जो अक्षर संबंधी त्रुटि होगी फ्रेंड्स, वो जैसे कि आपने लास्ट में प्रीकॉशन को अलग तरीके से प्री और कॉशन के बीच में आपने डिफरेंस दे दिया है, स्पेस दे दिया है, तो वो आपकी हाफ एरर मानी जाएगी। नेक्स्ट है ऑपरेशन, यानी गलत परिचालन। The following errors will be marked as half mistakes due to incorrect operation of the collision key, यानी write correctly or at the end of the page like it would be necessary, यानी कि किसी भी पेज के लास्ट में आप जो शब्दों का जो समूह होता है उसके क्रम में परिवर्तन करते हैं तो वो एक हाफ मिस्टेक मानी जाएगी। इसके बाद में डिलीशन ऑफ ए लेटर इन वर्ड ड्यू टू एन एम्प्टी स्पेस इन प्लेस ऑफ ए लेटर सच एज आई होप, यानी कि किसी भी वर्ड के एक लेटर को डिलीट कर रहे हो आप, यानी कि आई होप की जगह आप IHP लिखते हो, तो वो एक हाफ मिस्टेक मानी जाएगी। नेक्स्ट है शिफ्टिंग ए लेटर अबोव और बिलो द प्रिंट लाइन और प्रिंटिंग हाफ ए लेटर। एग्जाम्पल HEHHA, यानी कि किसी भी लेटर को अबोव या बिलो द प्रिंट लाइन से करने पर वो भी एक हाफ एरर मानी जाएगी। तो फ्रेंड्स ये एरर हाफ एरर और पहले जो बताई वो फुल एरर मानी जाएगी। तो कंप्लीट वीडियो है। तो आप टाइपिंग टेस्ट दे रहे हो तो ज़रूर RRB की वेबसाइट पर अब 1-2 दिन में आ जाएगा जो टाइपिंग टेस्ट से फुल एरर और हाफ एरर के बारे में नोटिस आ जाएगा, तो वो नोटिस भी हम वापस देख लेंगे। तो फ्रेंड्स ये जो नोटिस मैंने देखा है वो जो अभी मार्च 2022 में टाइपिंग टेस्ट हुआ था रेलवे का, उसके रिगार्डिंग था। फ्रेंड्स थैंक्स फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैसे ही कोई नोटिस आता है तो।